मेंटेनेंस के चलते रेनवाल रेलवे फाटक नंबर 131 3 दिन रहेगा बंद। रेनवाल के पेट्रोल पंप के पास स्थित मुख्य रेलवे फाटक संख्या 131 मेंटेनेंस कार्य के चलते 3 दिनों तक बंद रहेगा। रेलवे विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार शनिवार सुबह से सोमवार शाम तक रेलवे फाटक पूरी तरह बंद रखा जाएगा। रेलवे के सेक्शन इंजीनियर ने बताया कि फाटक पर आवश्यक मरम्मत एवं रखरखाव कार्य किया जाना है, जिसके चलते ये निर्णय लिया गया है। आमजन से वैकल्पिक मार्गों का उपयोग करने की अपील की गई है।